वालेकुम। तो दोस्तों क्या पहले हमारी मुर्गी गोल्डन इसको जुम्मे वाले दिन से अलग रखा हुआ है मैंने, क्योंकि ना बाकी मुर्गी मिलके ना इसे मारती हैं। और इधर आगे कपड़ा डाल के रखा हुआ क्योंकि बिल्ली आ जाती है इधर इस साइड पे ना, तो फिर ये चीखे मारती हैं बिल्ली मुर्गी। इधर हमारा ऑस्ट्रेलिया भाजी है दोस्तों। देखे माशाल्लाह सारे खुश हैं, हैप्पी हैप्पी। इनका दाना देखे फुल भरा रहता है मटकी से हर टाइम। इधर बच्चा बैठा हुआ है एक इनका, इधर पानी रखा हुआ है इनका ये यहाँ पे अंदर, और ये सामने नमक रखा हुआ है, लाल नमक पत्थर वाला जो होता है। ये देखें ये तोते वो काम। चलते हैं ऊपर चलिए आप सब दोस्तों को दूसरी मुर्गियों का और पिजन का शौक करवाता हूँ। इनके आगे कपड़ा उठाया था, हवा की वजह से नीचे आया गिर गया कपड़ा। और इधर हमारी मुर्गी है, ये देखें। माशाल्लाह शौक करें, इनका भी दाना पानी डाला हुआ फुल हुई पड़ी है। ये देखें मुर्गे काम देखना। शेरू शेरू, इसका नाम दोस्तों मैंने शेरू रखा है। आज सूरज भी देखें निकला हुआ है, धूप टिका के निकली है आज। इस साइड से भी इनका कपड़ा उठा देता हूँ ताकि ना धूप लग जाए इनको पिंजरे में अच्छी तरह। ये देखना ये ऐसे मारता है। इन्होंने काफ़ी दिनों से अंडे भी नहीं दिए दोस्तों मुर्गियों ने ना हमारी। इधर सामने ईगल बैठी है एक, इनको दोपहर में खोलूँगा, काम से आ गया मैं जल्दी फिर। और इधर हमारे पिजन्स वाइट पिजन्स का शौक करें। देखें इनके पाँव पे बाल है एक वाइट लेकिन ना मुझे इस रेड वाले कलर बहुत प्यारा लगा दोस्तों। इनको ना मैं सर्दी की वजह से खोलता नहीं हूँ क्योंकि धुंध वगैरह पड़ती है ना जब यहाँ पर, क्योंकि जो ऊपर चले जाते हैं फिर वापस मुश्किल ही आते हैं। और इनको देख लेंगे अभी पर जुम्मे वाले दिन ना दोस्तों इसने अम्मी को मेरे ना ठूंगा मारा पाँव पे। ये देखें मेरे भी अभी लगा अंगूठे दे। इधर हमारी एलोवेरा देखें,
तो इसी के साथ ब्लॉग का एंड करते हैं। इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। वीडियो को लाइक और कमेंट लाजमी कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़ दोस्तों।